इनमें से कई मोल्ट हो रहे हैं भाई, चेक कर लें। देखें ना, यहाँ पे ठंड है बाहर, और ये अपने दड़बों में से आए हैं जो कि सारे हेल्थी हैं। ये वाली कितनी खूबसूरत है, ये वाली। ये देखिए, ये दो बास, ये भी देखिए, ये भी है पिछले साल की। ये वाला रखना है आपने, किसी को नहीं देना ये वाला। ये पहचान लें इसको, ये मुझे वापस चाहिए, ठीक है। सारे देखे खा रहे हैं, अच्छे हेल्थी हैं। ये मुझे लगता है कि छोटे वाला इसका ये पर निकाल रहा है, ये वाला। ओके भाई।